नमस्कार। बारिश का मौसम है और चारों तरफ हरियाली ही हरियाली छाई है। हम डॉक्टर शफ़ी स्वागत करते हैं आपका मेरे अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर का गार्डन में। बारिश का पानी बहुत सारा माइक्रो न्यूट्रिएंट से भरपूर होता है, जिसमें से नाइट्रोजन भी एक है। नाइट्रोजन जो है वो हमारे प्लांट को हरा भरा रखता है और हमारी प्रकृति को लश ग्रीन बनाता है। इसलिए जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने अपने सारे प्लांट को अपने बालकनी में निकाल दिया है। आप मेरे साथ मेरे चैनल पे बने रहें और डॉक्टर को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्दी मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में।